दोस्तों नमस्कार। मैं डॉक्टर एस्तवरेज, मेरा यूट्यूब चैनल में आप सबों का तहे दिल से स्वागत है। आज का टॉपिक है 45 साल से ऊपर के लोगों के लिए, खासतौर से बुजुर्ग में बलगम और खांसी होता है, सीना में आवाज़ होता है घड़घड़ी और सांस फूलता है। तो ऐसे पोजीशन में हम क्या करते हैं, डॉक्टर के यहाँ आते हैं या फिर मेरे पास इस तरह का पेशेंट आता है तो हम उनको क्या इलाज देते हैं, ट्रीटमेंट देते हैं। आज उसी के बारे में आपको हम बताएंगे, जानकारी देंगे। चलते हैं अपने टॉपिक पे। आज का विषय है 45 वर्ष से ऊपर के लोग, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, जैसे सांस फूलना और खांसी, बलगम के साथ पुराना खांसी। तो 45 साल से ऊपर के लोगों के लिए सांस फूलना और खांसी होना पुराना बलगम के साथ, इस तरह का परेशानी होता है तो आप डॉक्टर के यहाँ जाते हैं या इस तरह का पेशेंट मेरे पास आता है तो हम उनको क्या इलाज देते हैं, आज उसी के बारे में आपको हम जानकारी देंगे, उसी के बारे में बताएंगे। तो उसमें कुछ एक जांच भी जैसे लिखते हैं, एक्सरे, चेस्ट PAB, CBC ये और ब्लड शुगर, ये नॉर्मल जांच लिखा जाता है। अगर CBC तो उसमें कुछ होगा ही, TC काउंट बढ़ा हुआ होगा, और RBC ये WBC बढ़ा हुआ होगा, RBCC बढ़ा हुआ होगा, और ESR भी बढ़ा हुआ होगा, एसिनोफिल भी बढ़ा हुआ होगा। तो मान लिए कि नॉर्मल है तो इसमें क्या इलाज देते हैं इसी के बारे में बताएंगे। क्लेवाम CB 625 mg 20 टेबलेट 1/2 ग्रिलिंटस BM सिरप 10 ml सुबह, 10 ml शाम। लिवोसेट M 10 टेबलेट 1/1 एट बेड टाइम। लैनोक्सिन 0.25 mg 10 टेबलेट 1/1, और मेंटिडॉक्स M 10 टेबलेट 1/1, लाइक्रोस सिरप 10 ml बेड टाइम। तो दोस्तों, अब इस तरह का 45 साल से ऊपर का, खासतौर से 50 साल से ऊपर के लोगों को इस तरह का प्रॉब्लम होता है, दम्मा जिसको बोलते हैं, सांस फूलता है और बलगम के सांस होता है, तो उसको क्लेवाम CB 625 mg टेबलेट, बहुत अच्छी कंपनी एल्किम का है, अच्छा रिजल्ट आता है। सुबह शाम, एक नाश्ता के बाद, एक रात में खाना खाने के बाद। दूसरा ग्रिलिंटस BM सिरप है। अगर आपको समझने में कोई दिक्कत होता है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं हमको। तो ग्रिलिंटस BM सिरप 10 ml सुबह शाम। लिवोसेट M 10 टेबलेट है, ये बेड टाइम, रात में खाना खाने के बाद। और लिवोसेट लेनोक्सिन 0.25 mg, यानी 0.25 mg एक रोज रात में। और वेंटिडॉक्स M टेबलेट है। अगर सांस ज़्यादा फूलता है तो एक सुबह एक शाम, या फिर अगर हल्का फूलता है तो आधा सुबह शाम, या और कम है तो एक टाइम। और ये लाइकोरेट है 10 ml बेड टाइम। ये तो हो गया मेडिसिन। अब इसमें परहेज बहुत है। परहेज में जैसे केला दही खट्टा नहीं खाना है, ठंडा से बचना है, ठंडा वाला सामान नहीं, धूल धक्कर से बचना है। और दूध पियेंगे तो गर्म रोटी के साथ। रात में चावल नहीं, भात खाना, चावल नहीं खाना है, भात नहीं खाना है, रोटी खाना है, और गुनगुना पानी पीना है। ये तो हो गया आपको परहेज। और अब कुछ साइड इफेक्ट के बारे में बात करेंगे। प्लीज़ वीडियो को आप, ये चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और नहीं किए हैं तो इससे कुछ आपको जाता नहीं है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अब रहा कुछ साइड इफेक्ट। तो इस तरह का अगर मेडिसिन लेते हैं तो हो सकता है इसको लूज मोशन हो, पतला पैखाना हो, या फिर उल्टी चक्कर टाइप का लगे, इस तरह का लगे तो अपने डॉक्टर से मिल करके बंद कर दें। ये तो क्या, अगर आप इस वीडियो के संबंध में कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं, हम आपको जवाब देंगे। तो दोस्तों, आज का वीडियो हम यही समाप्त करते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।